ये लड़की सड़क किनारे अपने पति से वीडियो कॉल बात कर रही होती है कि तभी रास्ते से जा रहे कार वाला लड़का इनके हाथ से मोबाइल छीनकर भागने लगता है और थोड़ी दूर आगे जाकर देखता कि ये तो पुलिस वाला का कॉल है। फिर वो डर के मारे झट से कॉल काट देता है और कार से निकल द्वारा आकर इस लड़की से सॉरी बोलने लगता है कि लड़की बोलती है कोई बात नहीं, मोबाइल के साथ साथ ये पैसे भी ले जाइए और ये सामान भी ले जाइए। तो लड़का कहता है मैडम मुझे लगता है कि मैंने आपका फोन चोरी किया है, आप उसके सदमे में हो, माफ कीजिए, मेरे से गलती हो गई। तो लड़की कहती कि मैं भी यही चाहती हूँ, आप सब कुछ ले जाइए और साथ में मुझे भी ले जाइए। लड़का कहता है मैडम आपका पति पुलिस में है, मैं कोई झमेला नहीं चाहता। तो लड़की कहती है आप टेंशन मत लीजिए, मैं आपको कुछ नहीं होने दूंगा। तो लड़का कहता है मैडम आप एक पुलिस वाले की पत्नी होकर ऐसे क्यों बोल रहे हैं। अब जो लड़की अपनी सच्चाई बताया जानकर तंग रह जाओगे, पर उसे जानने से पहले एक लाइक कर कमेंट में राम राम जरूर लिख कर जाना। अंत में लड़की बताती कि मेरा पति मुझे बहुत टॉर्चर करता। ये सुन लड़का उसके घर जाकर उसकी वीडियो बना सोशल मीडिया पर अपलोड कर देता है। मतलब गजब।